You. California dreaming about you. হ্যালো এস মিউজিশিয়ান অ্যান্ড ওয়েলকাম ব্যাক অ্যাগেন গেমিং অ্যান্ড যে গ্রুপ ইউটিউব চ্যানেল। আই হোপ তোমরা সবাই অনেক ভালো আছো, দেন আমি অনেক ভালো আছি। তো আজকে একটা চ্যালেঞ্জ করতে যাচ্ছি, শর্ট গান চ্যালেঞ্জ। সো অনেক প্রো ইউটিউবাররা করছে, বাট আমার মতো যে শর্ট গান চ্যালেঞ্জটা একটু আমার জন্য একটু ডিফেন্সিভ হয়ে যাচ্ছে। কারণ শর্ট গান আপনারা সবাই জানেন কাছের থেকে মারা যায়, কিন্তু দূরের থেকে কোনো এনিমিকে সহজে মারতে পারবো না। আরও আমার থেকে গান স্কিলস নাই। হ্যাঁ, গান স্কিলস ছাড়া আজকে চ্যালেঞ্জটা করবো। আই হোপ আপনাদের থেকে ভিডিওটা ভালো লাগবে। তো এত কষ্ট করে শর্ট গান চ্যালেঞ্জটা করলাম, তাহলে একটা লাইক মেরে যান। কী করছেন বা একটা লাইক তো দিয়ে দেন, এত কষ্ট হইলেও শর্ট গান চ্যালেঞ্জ। সো তারপর থেকে কোন গান দিয়ে চ্যালেঞ্জ করব তো আপনারা বলে দিয়েন নিচে কমেন্ট সেকশনে অবশ্যই বলবেন গাইস, কারণ অনেক কষ্ট হয়েছে। দেন আমি আরও নতুন যারা গেম প্লে পছন্দ করেন তাদের জন্য আনার চেষ্টা করব। তো আপনারা ভিডিওটা এনজয় করেন। তো ভিডিওটা ভালো লাগলে অবশ্যই লাইক কমেন্ট আর সাবস্ক্রাইব করবেন। যারা চ্যানেল নতুন অবশ্যই সাবস্ক্রাইব দিবেন। তো এখন লাইক এম করতেছি 10টা, অবশ্যই লাইক এমটা পূরণ করে দিন। অনেক কষ্ট হয়েছে গাইস, কারণ বইয়াটা না আনতে পারলেও চেষ্টা করছি, অনেক কিল করছি। সো লাস্ট অবধি দেখেন, অনেক মজা পাবেন। অনেক সুন্দর কিলও হয়েছে। তো কোনো গান স্ক্রিন ছাড়াই খেলছি। গান স্ক্রিন দিয়ে খেললে অনেকে বলে যে তো আমারটা গান স্ক্রিন ছিল, বাট আমি খেলি নাই গান স্ক্রিন দিয়ে শর্ট গানের। তো আই হোপ ভিডিওটা ভালো লাগবে। সো লাস্ট অবধি দেখেন, লাস্ট অবধি দেখলে বুঝে যাবেন। সো ভিডিওটা এনজয় করেন। ওকে বাই, আগলা ভিডিওতে দেখা হচ্ছে। এর জন্য এখন গেমটা এনজয় করেন। रैपर्स पैसा कमा पा रहे हैं, बी ऑनेस्ट विद मी। अंडरग्राउंड एमीवे जो है वो अपनी तरफ से सब लगा हुआ है, कर रहा है, बट ही इज नॉट अर्निंग राइट नाउ। वो जब बहुत सारा अपना खड़ा कर लेगा, एक एम्पायर होएगा, तो उसको शूज के मिलेंगे। माने के रफ्तार का इंटरव्यू देखा मैं, उसमें उसने बोला एमीवे कमाया क्या। मेरे वीडियो पे जो भी पैसा मैंने लगाया, वो सारा पैसा बंटाए तूने लगाया क्या। मैंने कमाया क्या, मैंने गवाया क्या। मांगने को पैसा में घर तेरे आया क्या। हमें आया था तोहफा साथ लाया था, भाई मानता था और तूने बताया क्या। एमीवे कमाया क्या, मैंने जनता कमाया छोटे, समझ में आया क्या। समझ में आया क्या, समझ में आया क्या। 101% I'm the biggest. माने के विवियन डिवाइन ने भी बोला था पार्टी में, एमीवे पैसा कमाया क्या। 101% तू खुद को बड़ा बोले। मजाक है क्या। लेबल से आने के बाद तेरा काम बना, लेकिन मेरा नाम और बंटाई से बना क्या। बिगेस्ट है तो तेरे सामने ही बहुत सारे वोट्स के साथ पीपल चॉइस अवार्ड उठाया क्या। साइन होना बुरा नहीं, लेकिन मेरे होते हुए खुद को बड़ा बोलना नहीं। बोलने का है तो फिर असली इंडिपेंडेंट बन के दिखाने का। सोना चढ़ाने का, गहना लगाने का, हर महीना मेरे जैसा बंटाई वीडियो बनाने का। कुल्फी रैपरों को कुल्फा कराने का। समझ में आया क्या, क्या बोलने का बनता है। और वो कुल्फी रैपर का नाम क्या है। MC स्टैन। MC स्टैन। सुन, ममड़ा चप्पल का चमड़ा, टांगों को तोड़ूंगा करेंगा भंगड़ा। मुर्गी का टंगड़ा, मम्मा का जा दूध पी। एक काम कर, आके मेरा मुंह पी बस नाके पे, रेल फाटे पे। और MC स्टैन तू मेरे छाटे पे। तेरे जिसे जितने लोग सोच रखते हैं, उन लोग को लटकाऊंगा तराजू के कांटे पे। समझ में आया क्या, आया क्या। एलियन के शक्ल के अला जावे। अबे मेरे माँ बाप नहीं बोलते पैसा दे घर पे, तू काहे को टेंशन ले रहा तेरे सर पे। 22 साल की उम्र में देख कहाँ पे हूँ, तू जहाँ पे है उससे भी वहाँ पे हूँ। आके देख जरा कैसे मैं जीता हूँ, बिना शोज किए महंगी चीजें खाता पीता हूँ, जीता हूँ। दिखावा नहीं करता, चुप रहता हूँ मैं, धावा नहीं करता तो फायदा उठा रही पब्लिक। बंटाई की पब्लिक बोले तो तकलीफ तो होनी है। बंटाई हटेला है, जो भी एड़े चाले करता खुले आम पेला है। खेला है खेल मैंने खुद के तरीके से, सबके फ्लो एक ही तरीके के। सबको पता है कौन खुद के बलबूते पे नंगे पैर निकला था, लेकिन आज जूते पे। जो भी करता हूँ दिल से करता हूँ, सब कुछ
मेरे खुद के कमाई का गाड़ी ले सकता हूँ फिर भी मैं स्कूटी पे क्यों, क्योंकि अलग वजब तेरे भाई का। मुझसे कोई नीचे नहीं, मुझसे कोई ऊपर नहीं, मुंबई की बोली में रैप करना तुझसे नहीं, मुझसे और नेजी से सीखे ले, फिर जाके लिखे ले, तब जाके दिखे ले। समझ में आया क्या? ये लोग ने पैसा कमा लिया, सब कुछ बना लिया, 4-5 साल के लिए मिलेंगी तालियां, उसके बाद गायब हो जाते बेचारे। इन्हें आर्टिस्ट ना बोलो, इन्हें बोलो विजय माल्या। समझ में आया क्या? ये पैसे के पीछे हाँ पागल है, इसलिए मुझे से ना खड़ा कर पाएंगे एम्पायर। मेरा ही स्टेडियम, मेरा ही मैच और मेरा ही रूल्स और मैं खुद ही एम्पायर। बैठला बॉल डाल। मानेंगे? ये डिस गाना नहीं है, जिसको लग रहा है ये डिस गाना है, ये डिस गाना नहीं है, ये सच्चाई गाना है। सच्चाई बोले ले अपन। बहुत दिन शांत थे लेकिन अभी और शांत नहीं रहूंगा। मैं इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट हूँ। और कोई है क्या यहाँ पे? है तो बताओ, करके दिखाओ। मालूम है ना। पीस। समझ में आया क्या? रैपर्स पैसा कमा पा रहे हैं, बी ऑनेस्ट विद मी। अंडरग्राउंड एनीवे जो है वो अपनी तरफ से सब लगा हुआ है, कर रहा है, बट ही इज नॉट अर्निंग राइट नाउ। वो जब बहुत सारा अपना खड़ा कर लेगा, एक एम्पायर होएगा, तो उसको शूज के मिलेंगे। मानेंगे? रफ्तार का इंटरव्यू देखा मैं, उसमें उसने बोला एमीवे कमाया क्या? मेरे वीडियो पे जो भी पैसा मैंने लगाया वो सारा पैसा बंटा है तूने लगाया क्या? मैंने कमाया क्या? मैंने गवाया क्या? मांगने को पैसा में घर तेरे आया क्या? हमें आया था तोहफा साथ लाया था, भाई मानता था और तूने बताया क्या? एमीवे कमाया क्या? मैंने जनता कमाया छोटे। समझ में आया क्या? समझ में आया क्या? समझ में आया क्या? 101% I'm the biggest. मानेंगे? विवियन डिवाइन ने भी बोला था पार्टी में, एमीवे पैसा कमाया क्या? 101% तू खुद को बड़ा बोले। मजाक है क्या? लेबल से आने के बाद तेरा काम बना, लेकिन मेरा नाम और बंटाई से बना क्या? बिगेस्ट है तो तेरे सामने ही बहुत सारे वोट्स के साथ पीपल चॉइस अवार्ड उठाया क्या? साइन होना बुरा नहीं, लेकिन मेरे होते हुए खुद को बड़ा बोलना नहीं। बोलने का है तो फिर असली इंडिपेंडेंट बन के दिखाने का, सोना चढ़ाने का, गहना लगाने का, हर महीना मेरे जैसा बंटाई वीडियो बनाने का, कुल्फी रैपरों को कुल्फा कराने का। समझ में आया क्या? क्या बोलने का बनता है? और वो कुल्फी रैपर का नाम क्या है? MC Stan। MC Stan। सुन, ममड़ा ममड़ा चप्पल का चमड़ा, टांगों को तोड़ूंगा करेंगा भंगड़ा, मुर्गी का टंगड़ा, मम्मा मम्मा का जा दूध पी, एक काम कर आके मेरा मुंह पी, बस नाके पे रेल फाटे पे। और MC Stan तू मेरे छाटे पे, तेरे जिसे जितने लोग सोच रखते हैं उन लोग को लटकाऊंगा तराजू के कांटे पे। समझ में आया क्या? आया क्या? एलियन के शक्ल के अला जाबरू। अबे मेरे माँ बाप नहीं बोलते पैसा दे घर पे, तू काहे को टेंशन।